क्या आप जानते हैं राम और जटायु का वो रहस्य जिसे सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब रावण माता सीता का हरण करके जा रहा था, तभी एक विशाल पक्षी ने उसका मार्ग रोका। वो कोई साधारण पक्षी नहीं, बल्कि भगवान राम के परम भक्त जटायु थे। जटायु ने अकेले ही रावण से भयंकर युद्ध किया, लेकिन रावण ने उनके पंख काट डाले। धरती पर गिरते हुए भी जटायु ने हार नहीं मानी और आखिरी सांसों तक सीता हरण का रहस्य राम को बताया। भगवान राम ने उन्हें पिता समान मानकर मोक्ष दिया। ये रहस्य हमें सिखाता है, भक्ति और वीरता कभी व्यर्थ नहीं जाती, वो अमर हो जाती है।